अरे ये क्या हुआ, इतने सारे पेड़ काट दिए गए। मैं कुछ करूंगा, गांव में फिर से पेड़ लगाऊंगा। हाँ, मैं पेड़ लगाऊंगा, गांव हरा भरा होगा। मैं कुछ करूंगा, हाँ, अपने गांव में पेड़ लगाऊंगा। शुरू करते हैं। पौधे लाया हूं, अब शुरू करता हूं। धीरे धीरे गड्ढा खोदता हूं। पेड़ लग गया, गांव हरा भरा होगा। शाबाश, तुम्हारे पेड़ों ने जिंदगी दिया। तुम सबको भी पेड़ लगाने होंगे ताकि हमारी माँ प्रकृति जीवित रहे। पेड़ लगाओ और हमारी माँ प्रकृति को जीवित रखो।